मैकेनिक दोस्तों, यह है होंडा शाइन 125 BS6 गाड़ी का। पहले आप किलोमीटर देख लें, 14,182 किलोमीटर चली हुई है। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है उसका सल्यूशन निकालेंगे और कुछ ही मिनट में आपको एक ऐसे प्रॉब्लम का जो सल्यूशन देने वाले हैं जो आपको डेली लाइफ में हर दिन ऐसी ठंडी में जो आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, आप सारी चीज़ें चेंज कर देंगे। अभी जैसे इस मैकेनिक ने किया है, ये जो पंप आप देख रहे हैं ना, पंप इसके अंदर नया लगाया गया है 4-4.5 हज़ार रुपये का। ये इसका पुराना पंप है जिसे ओपन करके रिपेयर करने की कोशिश की गई, बट ये पूरी तरह से वेस्ट हो गया। अभी जब मैं इसके अंदर टेस्टिंग मेथड का उपयोग कर रहा हूँ तो मैं सबसे पहले आपको प्रेशर दिखा दूँ। इसके अंदर प्रेशर भी परफेक्ट है, इंजेक्टर छिड़काव कर रहा है, टाइमिंग सही है, गाड़ी के अंदर स्पार्क प्लग परफेक्ट है, उसके बावजूद भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। प्रॉब्लम कहाँ से? मैंने क्या बताया, 5 से 7 मिनट के अंदर, कुछ ही सेकंड के अंदर आपको मैं बता दूंगा कि ये स्टेप आपको ठंडी में उपयोग करना पड़ेगा। रेगुलर आपके पास गाड़ियां आएगी और ये चीज़ आप जरूर याद रख लें। उसको बताने से पहले मैं आपको प्रेशर दिखा दूं। आप देखें, ये देखें, नया पंप लगाया गया, एक दिन गाड़ी एकदम परफेक्ट चली, उसके बाद से ये समस्या हुई। क्यों हुई? सिर्फ ठंडी की वजह से। पंप लगाने के बाद से प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। मैंने चेक किया कि फिर से पंप तो खराब नहीं, काफ़ी समय क्या होता है कि ईसीएम फॉल्टी होता है, तो आप नए नए पंप लगाएंगे वो दिन ब दिन खराब होते चला जाएगा। अभी आपने क्या देखा कि इसके अंदर फ्यूल की सप्लाई परफेक्ट है, प्रेशर एकदम सही आ रहा है। इन सारी चीज़ों को इग्नोर करें, क्योंकि जो फ्लो होता है बताने का, हमारे मैकेनिक भाई जो सीखना चाहते हैं वो मैं बताने की कोशिश करता हूँ कि अगर पंप भी सही हो, इंजेक्टर भी सही हो, स्पार्क प्लग सही हो, करंट सही हो, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट ना हो तो फिर क्या करना चाहिए ठंडी के समय में। तो अभी मैंने गाड़ी के किलोमीटर को दिखा दिया, फ्यूल को दिखा दिया, चलिए करंट को दिखाते हैं। देखिए, इसके अंदर ये है इसका ओल्ड स्पार्क प्लग, लगाया गया है इसके अंदर नया स्पार्क प्लग। इसे भी हम बाहर निकाल लेते हैं और इसकी कंडीशन को दिखाते हैं और गाड़ी के अंदर हम स्पार्क चेक करवाते हैं। इतना किक का उपयोग किया गया, परेशानी इसके अंदर इतनी हुई कि बैटरी डिस्चार्ज हो गई। इसके अंदर देखें, अभी दूसरी गाड़ी से बैटरी ऐड किया गया है टेस्टिंग को लेकर। तो आप समझ सकते हैं जब परेशानी बढ़ती है, जब कंप्लीट सोल्यूशन के लिए स्टेप का उपयोग करना पड़ता है। तो ये देखें, स्पार्क प्लग है, एकदम परफेक्ट है, नया है, कोई भी प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं है। तो चलिए मैं इसको यहाँ पे फिटिंग करता हूँ और इसके अंदर से स्पार्क आपको चेक करवाता हूँ। देखिए, स्पार्क चेक करने का सटीक जो तरीका है ना, यही है। काफ़ी समय इस निडल में स्पार्क तो आता है बट आगे फ्लो नहीं कर पाता है। हम क्या करेंगे, कंपनी रिकमेंडेड मेथड का उपयोग करेंगे। चलिए यूज कीजिए स्पार्क, दिखाइए। ये देखें, दिख रहा है ना, क्लियर स्पार्क आ रहा है इसके अंदर, ये देखिए। चलिए छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। ये आपने देख लिया कि इसके अंदर जब फ्यूल सही है, इसके अंदर जब स्पार्क सही है, अब क्या करेंगे, इसके अंदर हम आपको गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाएंगे। सारी चीज़ें परफेक्ट है, उसके बाद भी स्टार्ट नहीं होगी। स्पार्क प्लग लगाया, कैप को लगा दिया है। मैं चलता हूँ लेफ्ट हैंड साइड और सेल्फ का उपयोग करके दिखाता हूँ। अभी मैं आया हूँ लेफ्ट साइड। अब चलिए स्टार्ट करिए। कोई रिस्पॉन्स नहीं है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। सारी चीज़ें क्लियर होने के बाद अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि करना क्या है। सबसे पहले ये ठंडी में आपके पास काफ़ी शिकायतें आएंगी। आपको ये जो थ्रोटल बॉडी से गया हुआ एयर फिल्टर वाला कनेक्शन है, सबसे पहले इसे आपको हटाना है यहाँ से और गाड़ी के अंदर आपको मैनुअल चॉक का उपयोग करना है। काफ़ी समय इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज रहते हैं। हमारे मैकेनिक भाई का जो स्टेप होता है, मैं रेगुलर कहता हूँ कि जब भी कोई गाड़ी स्टार्ट ना हो, पहला स्टेप होना चाहिए फ्यूल की टेस्टिंग, जिसमें आपका पंप का प्रेशर, इंजेक्टर का छिड़काव, ये हो गया क्लियर। दूसरा स्टेप होना चाहिए करंट को लेकर, जिसमें स्पार्क प्लग चेक करेंगे और करंट को चेक करेंगे, वो हो गया आपका सेकेंड स्टेप। और थर्ड जो स्टेप होना चाहिए वो होना चाहिए मैनुअल चीज़ें, जैसे टाइमिंग का आउट हो जाना, वाल्व बेंड हो जाना, किक का जाम हो जाना, या फिर इसके अंदर जो रिंग पिस्टन घिस जाना, वो हो जाता है मैनुअल प्रॉब्लम। तो मैनुअल में जो एक चीज़ आती है, ये आती है मैनुअल चॉक। तो जब भी अगर देखें, काफ़ी समय क्या होता है कि इसका ईओटी सेंसर जो है ईसीएम को सिग्नल नहीं भेज पाता कि गाड़ी का इंजन कितना गर्म है, कितना ठंडा है, और उस समय जो है हमारी गाड़ी के अंदर यहाँ पे जो है कंप्लीट इंजेक्टर के अंदर छिड़काव वो नहीं बन पाता है और गाड़ी के अंदर जो है फ्लो कम होने से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। तो उसके लिए क्या करेंगे, एयर को पूरी तरह से ब्लॉक कर देंगे। हाथ लगाएंगे इस प्रकार से, देखें, मैनुअल चॉक लगाएंगे, हाथ लगा के एयर को ब्लॉक कर देंगे और फ्यूल के फ्लो को बढ़ा देंगे। अब जैसे हवा पूरी तरह से बंद कर देंगे और गया तो सिर्फ फ्यूल गया, तो उससे क्या होगी, हमारी गाड़ी इजीली स्टार्ट होगी। चलिए थोड़ा थोड़ा सा स्टार्ट लीजिए, देखिए होना शुरू हो गई। एक्सीलेटर लीजिए थोड़ा सा। हाँ, ये मैनुअल चॉक का तरीका है। थोड़ा सा एक्सीलेटर लीजिए।
हाथ हटाएंगे गाड़ी बंद। ये है मैनुअल चॉक का तरीका। चलिए फिर से एक बार देखिए, ये देखिए, गरम कीजिए, पहले गरम कीजिए, पूरा कीजिए गरम। कीजिए थ्रोटल। यही होता है, जब भी आपको इस तरह से परेशानियों का सामना करना पड़े तो गरम जो इसका इंजन करना पड़ेगा 80 टू 90 डिग्री सेल्सियस तक गरम करना पड़ेगा, ताकि इसका अनहीटेड ऑक्सीजन सेंसर भी एक्टिव हो जाए, इसका ईओटी सेंसर भी एक्टिव हो जाए और इंजेक्टर छिड़काव करना जो अपनी तेजी को बढ़ा दिया जाए। चलिए मैं इसी तरह से इसको पूरी तरह से गर्म करता हूँ। चलिए स्टार्ट कीजिए जी। ले एक्सीलरेटर मार।